तो गाइस वेलकम है गोटफार्म पार्ट 2 में। तो गाइस थैंक यू वेरी मच, आपने गोटफार्म के वीडियो पे 102 पूरे व्यूज कंप्लीट कर दी है। तो गाइस मुझे बहुत दुख हुआ था क्योंकि 2 महीने पहले यहाँ पर एक शेर आया था और सारी भेड़ और बकरियों को मार के चला गया। और जो मैंने वो छोटी जो बकरी ली थी ना, उसने तो पूरी तरह से फाड़ दिया। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि हमने इस गोट फार्म में क्या क्या चेंजेस किए हैं। चलिए शुरू करते हैं। It's all about humanity. तो गाइस इस गेट की एक बहुत अच्छी सिस्टम है। अभी मैं बोलूंगा ओपन द गेट, तो गाइस ये तुरंत ओपन हो जाएगा। ओपन द गेट, ओपन हो गया। चलिए गाइस अंदर चलते हैं। तो गाइस मैं अभी बोलूंगा इसको क्लोज द गेट, क्लोज द गेट। गाइस देखो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाता है। क्या मस्त सिस्टम है यार। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। अभी हम आपको दिखाते हैं कि हमने क्या क्या अभी चेंजेस किए। देखिए उधर एक आपको पाइप दिखेगा, वहाँ पर पहले टंकी थी, पर गाइस अभी यहाँ पर टंकी यहाँ पर दिखी है। और गाइस वो जो हमने आपको बेडरूम दिखाया था उनका, वो भी अब बहुत ही चेंज हो चुका है। चलो आपको दिखाते हैं। तो गाइस चलिए अंदर। तो गाइस पहले यहाँ पर मैंने आपको यहाँ से दिखाया था कि गाइस ये है उनका रात का बेडरूम। यहाँ पर एक यानी कि यहाँ पर क्लोज था, यहाँ पर एक पत्थर था, वो हमने बिल्कुल हटा दिया है। और थोड़ी ही दिनों में हम यहाँ पर मुर्गियाँ लाने वाले हैं, उसके लिए हमने खाना डालने वाले यंत्र भी लाए हैं। और यहाँ पर हमने एक पैकेट भी किया है, क्योंकि जब भेड़ और बकरियाँ बीमार पड़ेंगे तब वो ये दी जाती है। तो गाइस यहाँ पर हमने बहुत अच्छे कंपाउंड भी किया है, देख सकते हो। रात से लेकर रात तक, क्योंकि भेड़ और बकरियाँ जब रात होती है, जब हम इनको डालते हैं जहाँ पर नहीं जा सकते हैं, डायरेक्टली अंदर जाएंगे। अगर देखो रात तक वहाँ पर फेंके, फिर आपको एक टंकी थी और मैंने दिखाया था, इससे पानी आता है और उसमें जाता है। तो टंकी यहाँ पर थी, तो हमने वहाँ पर लगा दी। और वहाँ पर एक पाइप दिख रहा होगा आपको टंकी के ऊपर, जिसको एल्बो लगाया हुआ है, वहाँ से उस टंकी में पानी आता है। तो गाइस अभी देख सकते हो सामने शेर, तो वो भी गायब हो चुका है। और यहाँ पर बनाया हुआ है, देख सकते हो। यहाँ से सूरज की किरणें नहीं आती है और भेड़ और बकरों को यहाँ पर ठंडी हवा मिलती है, ये इसलिए सोते हैं। तो गाइस ये उनका खाना डालने की जगह। तो गाइस इस जगह में हम उनको खाना डालते हैं। कभी कभी राइस, कभी कभी ऑनियन, मिर्ची वगैरह हम डालते रहते हैं। और यहाँ पर एक उनके लिए ईट भी चाटने के लिए लगाई है। और देखो गाइस ये कितना बड़ा नमक है, ये तीनों भी, ये 2 काले नमक है और एक सफेद नमक है। तो गाइस अभी हम उनको ले चलेंगे घुमाने के लिए।